कैमरा हो गया चालू। तो फाइनली गाइस देख सकते हो हम इधर पहुंच गए हैं। सामने है दुकान और अभी हम उधर जाएंगे। ठीक है, चलो। अपना काम बनता बाढ़ में जाए जनता, अपना काम बनता। टायर माटे बात करी थी। अपोलो अल्फा S1 आएगी। तो फाइनली गाइस देख सकते हो हम पहुंच गए दुकान पे और ये हमारा टायर है। दिखा दे भाई टायर। ठीक है, आपका नाम क्या है भाई? भरत भाई डालेंगे अपना टायर। ठीक है गाइस, देख लो अपोलो शक्ति टायर। चलो गाइस फाइनली अपना टायर निकल गया है। भाई लीटा के लिए जा रहा है। तो हेलो दोस्तों, आपका स्वागत है हमारे नए ब्लॉग में। और अभी आप देख सकते हो भरत भाई अपना टायर खोल रहे हैं मशीन में। लेकिन मेहनत तो लगती है भाई। भले ही टायर मशीन में खोलना है लेकिन मेहनत तो लगती है। मेहनत का काम है भाई। तो अभी अपना टायर खुल गया है गाइस। ठीक है, ये देख सकते हो अभी नया टायर लगेगा अंदर। स्क्रैच ना पड़े इसलिए ऐसा करो। सही बात है। देख सकते हो गाइस बहुत ही अच्छे से लगा रहा है टायर भरत भाई। तो फाइनली अपना टायर लग चुका है गाइस। और अभी भरत भाई इसमें भर रहे हैं नाइट्रोजन गैस। देख सकते हो गाइस दिख रही है गैस। ठीक है, तो अभी अपना काम हो गया है गाइस। अभी इसमें हवा भरेंगे भरत भाई। नहीं 35। ये तो भाई बात 35 कर दो। 35 कर। हम मोबाइल का ये डाल। नाम ठीक है दिलीप भाई। हाई कर दो। तो अभी अपना टायर रेडी हो गया है भाई लगाने के लिए। फाइनली गाइस अपना टायर लग चुका है। भरत भाई ने बहुत ही अच्छे से फिटिंग करा है। देख सकते हो। आपको भी आना हो तो इधर आ सकते हो शक्ति टायर्स पे, झुंडाल सर्कल के बाजू में। ठीक है, ओके। चलो भरत भाई। ओके। बिल बनाने का है ना आपका दूध? तो फाइनली गाइस अपना बिल बन चुका है। भरत भाई दिखा दीजिए अपना बिल। वारंटी करवा दो आपको। वारंटी में क्या है? 3 इयर्स का एयर का आता है भैया। और इसमें कट का भी साथ वारंटी होगा। तो उसका अलग से देना पड़ेगा? उसका अलग से कुछ नहीं देने का। उसमें क्या है कि जब कट लग जाता है डिफरेंट पैसा भरने का। जैसे कि आपने यूज़ किया है, हाँ, कितना माप के डिफरेंट का पैसा आता है वो भरना पड़ता है। डिफरेंस का मतलब? हाँ, डिफरेंट का मतलब जितनी जगह नक्सी घिसाई हो ना, हाँ उसके ऊपर होता है। ठीक है, तो कर दीजिए। फ्री है तो फिर फ्री कर दिया भाई। कर दिया ना? ओके, ठीक है भाई।
देख सकते हो गाइस 3250 में पड़ा है हमको अल्फा S1। अभी इसका रिव्यू हम बाद में देंगे, ठीक है। ओके ठीक है, चलो। ओके भाई, अच्छा लगा आपसे मिलके भरत भाई। आना नेक्स्ट टाइम भी भाई। ओके भाई, इधर ही आएगा। ओके फाइनली गाइस देख सकते हो अपना टायर धो ही चुका है अंदर, टायर लगा दिया है भरत भाई ने। अब कैसा लग रहा है गाइस कमेंट करो, ठीक है। बारिश है इसलिए बाद में इसका रिव्यू करेंगे गाइस, ठीक है। एक बार चला के देख लेते हैं अपना। ये दिल की चलो शक्ति टायर्स, बाय बाय। संभाल ले तू मैंने। देख रहे हो गाइस, तो फाइनली गाइस अपना नया टायर आ गया है। अभी रोड फाड़ेंगे गाइस, ओके। अभी इसका परफॉर्मेंस देखेंगे गाइस कैसा है। जोड़ पे चिपकता है या हमको फेंक देता है बाहर बाहर। तेरे इश्क दा जाम हसीना ये बेमतलबी जिंदगी जदों